अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम एजाज़ है और सहरिश बजीत सेटअप में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज के टॉपिक में मैं आपको बताऊंगा कि बर्ड्स गर्मी के सीज़न में जो उनको सॉफ्ट फूड कौन सा देना चाहिए और उनसे वो कैसे खेलते हैं और खाते हैं। जैसे मैंने अभी मेरे बजीत को दिया है हरा धनिया, ये उन लोगों का ऑल टाइम फेवरेट फूड है। बड़े ही शौक़ से खाते हैं, खेलते हैं इसके अंदर। इसको कैसे दें, जैसे मैंने आप देख सकते हैं एक ट्रे के अंदर मैंने उनको सर्व किया हूँ और उसके अंदर थोड़ा सा मैंने वाटर स्प्रिंकल किया हूँ ताकि वो जब खाए तो उसके अंदर से जो स्मेल आती है हरी धनिया की, वो बहुत ही खूबसूरत रहती है, बहुत ही अच्छी रहती है। तो बहुत अच्छे से लोगों को अट्रैक्ट भी करती है इसके, और बहुत अच्छा खेलते हुए लोग खाते हैं इसको, बहुत मस्ती करते हैं, लोटे पोटे इसके अंदर। अब जैसे मेरे पास एक क्रस्ट का मेल है, ये जब भी हरी धनिया को दिखता है तो एकदम से पागल हो जाता है। बहुत ही प्यारा डबल स्पेक्टर क्रस्ट का मेल है, ये दिख सकता होगा आपको, ठीक है। और भी बहुत सारे सॉफ्ट फूड है वेजीज में, आप इनको दे सकते हैं, स्पेशली समर के टाइम पे। अभी जितना हो सकेगा आप इनको हरा धनिया ही दे, और जैसे पालक वगैरह है वो कम कर दे, बहुत हद से ज़्यादा कम कर दे। लाइक 2 वीक में एक मरतबा आप दे सकते हैं इनको, बिकॉज़ गर्मी बहुत है इस टाइम पे मुंबई की। तो अगर आप इनको लाइक वीक में 2 से 3 मरतबा पालक किया, तो फिर बाद में एग फूड वगैरह दोगे तो हो सकता है इनको लूज़ मोशंस चालू हो जाए। तो वो सब चीज़ों से अवॉइड ही कीजिए और सिर्फ हरा धनिया दीजिए, बेस्ट रहेगा। और साथ तो साथ कांगनी वगैरह तो है ही लोगों के लिए। और हाँ, जैसे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर बड़ा सा वो रख दिया है पानी के लिए। छोटे छोटे जो बाउल थे वो हटा दिए हैं, थोड़ी बहुत चेंजेस किया है मैंने अपने बजी सेटअप में। जैसे जो छोटी कुंडियाँ थी, छोटी मटकियाँ थी, वो सब मैंने निकाल के बड़ी मटकियाँ लगा दी है। अभी ये छोटी मटकी आप देख सकते हैं, इसकी साइज़ और इनकी साइज़। ये मैंने इसके लिए किया है क्योंकि जिससे पहले जो छोटी मटकी थी उसके अंदर जब बच्चे होते थे, जब बड़े होते थे, लाइक आपने पहले मेरे वीडियोस के अंदर देखे हैं 6 to 7 एग्स दी थी मादी ने, और फिर बाद में उसके अंदर से 6 बच्चे निकले थे माशाल्लाह। लेकिन जैसे जैसे वो बड़े होते गए तो उसके अंदर जो लास्ट वाले जो 2 बच्चे थे वो सरवाइव नहीं कर पाए और वो मर गए उसके अंदर। और गर्मी भी बीच में बहुत पड़ी थी, तो उस वजह से भी बहुत परेशानी होती है, क्योंकि मटकी के अंदर लोगों को हीट बहुत होता है। मटकियाँ इसी रहती है कि गर्मी में बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है, ठंडी में बहुत ज़्यादा ठंडी हो जाती है। ये मटकी का एक ड्रॉबैक भी है, तो उससे भी सावधान रहिए, उसके लिए भी ज़रा केयर कीजिए आपकी केज का। ये देखिए मैंने पूरा सेटअप चेंज किया हूँ अभी, आप देख सकते हैं। सिर्फ 6 ही मटकी लगाया हूँ क्योंकि मेरे पास अभी 3 ही ब्रीडिंग मादी है, बाकी अभी सिर्फ बाकी के सब नए हैं, अभी तक ये सेट नहीं हुए हैं। जो मैंने 3 मादियाँ दूसरी लेके आया था, 3 फीमेल, वो भी अभी तक के अनफॉर्चुनेटली पैर नहीं हुए हैं किसी के साथ में। लेकिन अगर हो सकेगा, अगर मैं अभी और 1 महीना देखूंगा उन लोगों को, अगर नहीं होता है तो फिर बाद में मैं उसको भी चेंज करके वापस से दूसरी मादी लेके आऊँगा उसके बदले। और मेरे जो दूसरे बच्चे हैं वो भी बहुत अच्छे निकल गए हैं, अभी मैं उनको सोल्ड आउट करने जाऊँगा इंशाल्लाह। ये देखिए मेरे बच्चे, मेरे सेटअप का प्रोग्रेस माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्रेस है मेरे सेटअप का। लाइक स्टार्टिंग में मेरे पास लाइक 3 to 4 पीस थे, मेरे पास लाइक 2 पैर थे, 2 से 3 पैर थे, और आज माशाल्लाह मेरे पास लाइक 20 to 40 पीसीस, 20 to 25 पीसीस मेरे पास अवेलेबल है अभी। और मुझे रिकमेंड्स भी आया है, मेरे को किसी दोस्तों ने भी बताया है कि मुझे उनको लवबर्ड्स चाहिए, तो मेरे पास से वो परचेज़ भी करेगा। ऐसे ही आपको अगर परचेज़ चाहिए, आपको ख़रीदना है, तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।